वहीं अमेरिका के कैलिफोर्निया में आग का तांडव जारी है। कैलिफोर्निया के लॉस एंजलिस के जंगलों में लगी आग अब और विकराल हो गई है। इस आग की वजह से 2 लाख से ज़्यादा लोगों को घर छोड़ने का आदेश दिया गया है। ये आग हॉलीवुड तक पहुंच चुकी है। इस भयंकर आग की वजह से 3 दिन में अब तक 28,000 एकड़ इलाका जलकर खाक हो गया है और 5 लोगों की मौत हो गई है। भीषण आग की वजह से पेरिस हिल्टन समेत कई स्टार्स के बंगले जलकर खाक हो गए हैं और 1 लाख से ज़्यादा लोग अपने अपने घरों को छोड़कर चले गए हैं।